ये देखो महान आदमी बेल्ट लगा रहे हैं ये। क्यों ऐसे बेल्ट बेल्ट खोलते हुए निकलो घर से? चलो बैठो। अभी है क्या क्या जोर से बोल। मैडम आई लव ओ नो। देखो सर्विस कराने आए को सोने आए थे यहाँ। थक गया थक गए। 2 घंटे की नींद लेने के बाद कैसा लगता है? मजा आ जाता है। मजा आ गया। वो भी 2 घंटे कहाँ सर्विस सेंटर में सोने के बाद। गाड़ी की सर्विस कराने आए थे कि सोने आए थे? नींद आ गई तो ध्यान से सो गया मस्त। तो ये गई अपनी गाड़ी। यहाँ लगा रहे हो? अबे इतना पानी बरस गया। ज़्यादा चलाओ ज़्यादा कमाओ। 150 ज़्यादा किलोमीटर चलाओ ज़्यादा कमाओ। माइलेज 150 किलोमीटर। वाह माइलेज यानी कि एक बार की चार्जिंग में 150 किलोमीटर चल जाएगी। ट्रैफिक ये अंकल जी देखो और रॉन्ग साइड। ओ भैया बहुत अच्छा लग रहा है। सीधे घर तुझे छोड़ूंगा, फिर तुझे छोड़ने के बाद यार क्या उस वाले पुल से आना चाहिए था बंदे। ओ वाला भगाता वो Oh